बोलो। हाय गाइस, मैंने कुछ ऑर्डर मंगवाया है। देखते हैं इसमें क्या है दोस्तों। दोस्तों देखो इसमें क्या निकलेगा। तो फेस वॉश। आपको पता है इसमें क्या निकलेगा? नहीं पता। नहीं पता? तो मैं देखूं, मुझे पता नहीं। ठीक है। चारों तरफ से पूरा पैक है। अरे ये कैसे खुलेगा? मुझे अरे ये क्या निकल आया? अरे ये कैसी पैकिंग है? वो ले लो, ऐसे काटो ना। 4 है ये अलग अलग। कैंची से काटो, कैंची से, दीदी कैंची से काटो, बीच से काटो। ऐसे नहीं, इसको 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 ये चाकू से कटेगा बेटा। ये लो एक ओपन कर लो बस, मेरे वाला नहीं करना। ये लो। सब में एक जैसी चीज़ है। दोस्तों देखो आज हमने क्या मंगवाया है। तो देखो कैसे सीखते देखो। दोस्तों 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 दिखाओ क्या आया है इसमें, क्या मंगवाया था आपने? नहीं सीधा तो पकड़ो। नहीं, अब खोल कर दिखाऊंगी दोस्तों। अब खोल के दोस्तों दोस्तों दिखाओ, बस ऐसे ही दिखा दो ना। नहीं अरे ऐसे ही दिखा दो बस। ये क्या आया है? क्या है ये? अरे बताओ ना ये क्या है?